outcomes of democracy. In this chapter, you will read about, first of all, so what is democracy, its two types, and then features of democracy. Write the features of good democracy. Kuch bhi aaje, answer is same. And you can give write the answer by taking example from our government, because in India we are having democratic form of government. India is the largest democracy, aur India mein hum kahenge best jo bhi features hain hamare yahan pe, jo ek best democratic countries mein paaye jaate hain, India mein wo sare hain. Theek hai, ek to ye, fir hum kahenge ki hum features likhenge, then after reading whole chapter aapko apne aap features kitne aur mil jayenge. तो लेसन में भी फीचर्स हैं जिनको हमने एक्सप्लेन करना है. सारे फीचर्स को पेपर में कई बार क्या करते हैं, फीचर्स को ही तीन नंबर में दे देते हैं. एक फीचर लेते हैं और उसको तीन नंबर में दे देते हैं कि हाउ कैन यू से डेमोक्रेसी प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस, हाउ कैन यू से डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट, हाउ कैन यू से डेमोक्रेसी अकोमोडेट डाइवर्सिटी. तो ये सारे क्वेश्चन ऐसे वाले फीचर्स को ही एक्सप्लेन करने के लिए दे देते हैं, और इस चैप्टर में है भी सारे यही. ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज डेमोक्रेसी. इन नाइन्थ यू हैव रेड दिस चैप्टर इन डिटेल, तो आप समझ लो कि वही आपका रिपीट हो रहा है, डेमोक्रेसी चैप्टर विच यू हैव रेड इन नाइन्थ. तो डेमोक्रेसी इज अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. सिर्फ आज आप सुनोगे, आई एम गोइंग टू टेल यू ओनली आउटलाइंस ऑफ दिस चैप्टर. It is a form of government in which powers are in the hands of people. According to Abraham Lincoln, it is the government of the people, for the people, and by the people. So it is of two types: direct democracy, indirect democracy. In India, we are indirect democracy is also known as representative democracy. And in India, we are having indirect democracy, representative democracy. India में हमारी representative democracy है. Representative means indirect. ये representatives are elected by people through elections, and those representatives who are elected, they run the government. They work according to the wishes of the people. तो indirect में क्या होता है? Representatives are not elected. Collective decisions are taken, but country like India, that is not possible, because यहाँ पे population ज़्यादा है और collective decisions can't be taken. So in India we are having direct, indirect democracy. मैं फिर कह रही हूँ, indirect is also known as representative democracy. तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का आपको मीनिंग आना चाहिए कि रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं, दे आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस, एंड दोज रिप्रेजेंटेटिव्स वर्क अकॉर्डिंग टू द विशेस ऑफ द पीपल, दोज रिप्रेजेंटेटिव्स फॉर्म गवर्नमेंट. तो आपने इस वे से इसको बताना है. ठीक है, नेक्स्ट, फीचर्स ऑफ डेमोक्रेसी. अगर आपको फीचर्स पूछे जाए, एक क्वेश्चन ना बार बार बोर्ड में आता होता है, how can you say democracy is better than its alternatives? हर बार ये पेपर में क्वेश्चन आ जाता है कि डेमोक्रेसी दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से कैसे बेस्ट है. अगर आपको फीचर्स आते हैं ना, देन यू कैन डू दिस क्वेश्चन. आप आराम से इस क्वेश्चन को कर सकते हो कि डेमोक्रेसी इज बेस्ट देन अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल टू लिसन फीचर्स. फर्स्ट फीचर तो आप यही बताओगे कि इलेक्शंस, इन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर फिक्स्ड टेन्योर. And people elect their representatives, and those representatives work according to the wishes of the people. Next, आप बताओगे civil liberties. In democratic form of government, citizens enjoy various civil liberties. So, for example, आप कह सकते हो various fundamental rights are given to the citizens. They can form political party. They can join any political association. तो आप कुछ भी इसमें बता सकते हो. ठीक है, next. फिर आप बताओगे इंडिपेंडेंट जुडिशरी. इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज जुडिशरी इज टोटली इंडिपेंडेंट. इट इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ लेजिस्लेचर एंड एग्जीक्यूटिव. जजेस कैन गिव देयर डिसीजंस इन एन इंडिपेंडेंट वे विदाउट एनी आउटर प्रेशर. जजेस आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ रूलिंग पार्टी और दे आर नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर. ऐसा कुछ भी नहीं होता. दे आर टोटली इंडिपेंडेंट एंड दे कैन गिव फेयर डिसीजंस.
विदाउट एनी आउटर प्रेशर. तो इस वजह से आप कहोगे हमारी कंट्रीज में जो जुडिशरी है दैट इज टोटली इंडिपेंडेंट. तो नेक्स्ट आप कह सकते हो कि इट इज अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट कॉमेंट. अब इस फीचर को मैं एक्सप्लेन करती हूँ एंड दैट इज गिवन इन द बुक इन डिटेल. तो आपको इस फीचर को लर्न भी करना है. पेपर में पूछा जाता है हाउ कैन यू से डेमोक्रेसी इज अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट गवर्नमेंट. आप कैसे कहोगे कि अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम अकाउंटेबल का आंसर बताएंगे. अकाउंटेबल आप एक एक करके सिलेक्ट करोगे. आप कहोगे यस डेमोक्रेसी इज अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट गवर्नमेंट बिकॉज. अब आप अकाउंटेबल अकेला ले लोगे. अकाउंटेबल इसको आप एक्सप्लेन करोगे. अकाउंटेबल मीन्स आंसरेबल. ठीक है आंसरेबल. तो अभी मैंने बोला रिप्रेजेंटेटिव्स आर इलेक्टेड बाय पीपल एंड दे आर आंसरेबल टू द पीपल क्योंकि उनको लोगों ने इलेक्ट किया एंड दे आर आंसरेबल टू द पीपल एंड दे हैव टू फेस पीपल इन द नेक्स्ट इलेक्शंस. दैट्स व्हाई दे आर आंसरेबल टू द पीपल. दे वर्क अकॉर्डिंग टू द विशेस ऑफ द पीपल क्योंकि उनको पता होता है कि नेक्स्ट इलेक्शंस में हमने फिर लोगों को ही फेस करना है. फिर आप ये भी बता सकते हो कि आरटीआई एक्ट अकॉर्डिंग टू राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट. तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग भी हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो है ना वो आंसरेबल बन चुके हैं. बाय दिस एक्ट पीपल हैव फुल राइट टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ द गवर्नमेंट. आरटीआई हमारी गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाता है बिकॉज इस एक्ट के अकॉर्डिंग हमारे जो गवर्नमेंट है हम लोग जो है दे हैव फुल राइट. लोगों के पास पूरा राइट है टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ गवर्नमेंट. तो इस राइट ने भी हम कहेंगे कि बेस्ट लॉ है आरटीआई. बेस्ट लॉ गवर्नमेंट ने बनाया जिससे कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो अकाउंटेबल हो गई. पीपल हैव फुल राइट. लोगों के पास पूरा राइट है टू नो अबाउट द फंक्शनिंग ऑफ गवर्नमेंट. देयर इज ट्रांसपेरेंसी. ट्रांसपेरेंसी अब सब कुछ ट्रांसपेरेंट है. लोगों को पता चलता है गवर्नमेंट क्या काम कर रही है. व्हाट आर द डिसीजंस टेकन बाय द गवर्नमेंट. तो मींस गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल. ट्रांसपेरेंट है. अकाउंटेबल है. ट्रांसपेरेंसी है. ठीक है. तो आपने अकाउंटेबल को सारा एक्सप्लेन कर देना है. फिर आपने कहना रेस्पॉन्सिव. इसमें आपने कहना डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज रेस्पॉन्सिव. तो बिकॉज इट टेक रेस्पॉन्सिव डिसीजंस. ऑलवेज टेक रेस्पॉन्सिव डिसीजंस बाय कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी. दो डिसीजन मेकिंग इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो बट डिसीजंस आर टेकन बाय कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी एंड दैट डिसीजंस आर गुड फॉर द होल ऑफ द सोसाइटी. क्योंकि गवर्नमेंट ज्यादा लोगों को कंसल्ट करके डिसीजंस लेती है. टाइम कंज्यूमिंग है वो सारा प्रोसेस बट वो डिसीजन हमारी सोसाइटी के लिए अच्छे होते हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने खुद डिसीजंस नहीं लिए. आफ्टर कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी डिसीजंस लिए जाते हैं एंड दैट डिसीजंस आर गुड फॉर द सोसाइटी. तो ये रेस्पॉन्सिव है एंड रेस्पॉन्सिबल फॉर एनी काइंड ऑफ मिस हैपनिंग done in the happened in the country. तो ये गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल भी होती है. गवर्नमेंट अपने decisions लेके ये नहीं कहती कि गवर्नमेंट इज नॉट. गवर्नमेंट हर मिस हैपनिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कई बार लेती है. तो ये रिस्पॉन्सिव है डेमोक्रेटिक. आप मोनार्क को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते. डिक्टेटर को रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते. डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल for the decisions taken by it and it always take responsive decisions by consulting large number of the people of the society. apne aap socho ek decision ek person ne liya aur ek decision sabne mil ke liya which is good. jo mil ke jo liya wo har ek ke interest ko dekh ke liya gaya decision. jo ek person ne liya usne sirf apni favor ki bas. to democratic form of government is responsive. अब लेजिटिमेट. इट इज लेजिटिमेट बिकॉज रूलर्स आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस. लेजिटिमेट का मतलब होता है कि जो हमारे रूलर्स है ना वो अपने आप नहीं बन गए. ठीक है. जैसे लुईस 16, लुईस 15, लुईस 14, फिर 15 बना, फिर 16 बना, फिर अशोक चंद्रगुप्त मौर्य, फिर बिंदु उसका बेटा बिंदुसारा, फिर अशोका. ऐसे नहीं है. यहाँ पे रूलर्स जो हैं दे आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस. तो आप ये बताओगे कि हमारी ये जो गवर्नमेंट है लेजिटिमेट है. डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज लेजिटिमेट बिकॉज रूलर्स मैं किसको बोल रही हूँ, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स को. कहीं आप रूलर्स दूसरी साइड मत ले जाना, इनको रूलर्स भी कहते हैं. तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज आप कहोगे कि लेजिटिमेट है
because rulers are elected by people through elections. तो आप इस वे से अपना ये सारा आंसर कवर करोगे. इन दिस वे वी कैन से डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट. आई थिंक नो इट इज क्लियर टू यू. नेक्स्ट, अभी मैं ये आउटलाइंस बता रही हूँ, आउटलाइंस में ही अगर समझ आ गया तो जब आप करोगे आपको क्लियर हो जाएगा. नेक्स्ट इज इकोनॉमिक डेवलपमेंट. अब यहाँ पे मैं एक बात बताती हूँ कि इफ वी कंपेयर डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट विद डिक्टेटरियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, then economic development in democracy is slow as compared to dictatorial countries. तो यहाँ पे मैं अगर आपको पूछा जाए कि in democratic form of government economic growth is slow, whereas in dictatorial form of government it is fast. तो should we reject democracy for this? Should we opt dictatorial form of government? तो ये कई बार ऐसे भी घुमा के भी question पूछ लेते हैं. तो आपने कहना no, we should not reject democracy for the slow economic growth and development. आपने कहना for democracy is the best form of government. There is no better government than democracy. तो ये best ही है. There is no better government than democracy. ये बात हमेशा याद रखो. Today only 1/4 world is non-democratic. Rest of the world has become democratic. क्योंकि इसलिए बना ना democratic, क्योंकि ये best है. जो कंट्रीज अभी नहीं है डेमोक्रेटिक, दे आर स्ट्रगलिंग टू बिकम डेमोक्रेटिक. तो इट टुडे ओनली 1/4 वर्ल्ड इज नॉन डेमोक्रेटिक एंड रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड हैज बिकम डेमोक्रेटिक. तो इसीलिए, क्योंकि ये बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड देयर इज नो बेटर ऑप्शन देन डेमोक्रेसी. तो फिर हम कहेंगे इट इज अ गवर्नमेंट दैट कैन क्रिएट कंडीशन. ये तो एक गवर्नमेंट है जिसने कंडीशन क्रिएट की. इट डिपेंड्स अपॉन द सिटीजंस टू अवेल बेनिफिट्स और नॉट. Democracy is a government. It can create conditions, but it depends upon the citizens to avail benefits or not. ये तो citizens पे depend करता है, benefits लें चाहे वो ना लें. जैसे आपकी classes हैं, आपकी classes only I think 35 students are here. तो their total students are 48. तो school can arrange classes. ना स्कूल ने सब कुछ अपना टाइम पे किया, बट इट डिपेंड्स अपॉन द स्टूडेंट्स टू अवेल बेनिफिट्स और नॉट. अगर नहीं अटेंड करोगे बच्चे तो आपको कहीं ना कहीं तो लॉस होएगा ना इसमें, है ना. तो सेम एज गवर्नमेंट, वी कांट ब्लेम गवर्नमेंट फॉर स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. आप अपने पुअर रिजल्ट अगर बाद में आता है तो यू कांट ब्लेम स्कूल, यू कांट ब्लेम योर टीचर्स, बिकॉज आपके भी तो एफर्ट्स चाहिए थे ना साइड बाय साइड. वो तो एफर्ट्स किए ही नहीं गए बिकॉज सम ऑफ द स्टूडेंट्स दे आर नॉट अटेंडिंग देयर क्लासेस. But democracy is the best form of government. It can create conditions. It depends upon the citizens to avail benefits or not. Okay? We can't blame democracy for slow economic growth and development. We can't reject government for this reason because there are other various reasons responsible for the slow economic growth and development. अब वो कौन से रीजंस हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ग्रोइंग पॉपुलेशन, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, ठीक है. फिर आपने कहना इकोनॉमिक प्रायोरिटीज अडॉप्टेड बाय द कंट्री, ग्लोबल सिचुएशन, ठीक है. इकोनॉमिक रिसोर्सेज, ग्लोबल सिचुएशन, इकोनॉमिक प्रायोरिटीज अडॉप्टेड बाय द कंट्री, कोऑपरेशन फ्रॉम अदर कंट्रीज, ये सब दीज आर द अदर फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. सो वी कांट ब्लेम डेमोक्रेसी फॉर दिस, वी कांट रिजेक्ट डेमोक्रेसी फॉर दिस. अब ये क्लियर हो गया कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट स्लो है, डिक्टेटोरियल में क्विक है. तो क्या हम उसको रिजेक्ट कर दें? नहीं, हम नहीं रिजेक्ट करेंगे, बिकॉज इसके लिए सिर्फ गवर्नमेंट को ही हम रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते. देयर आर वेरियस फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. और वो कौन से फैक्टर्स हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ग्रोइंग पॉपुलेशन, पॉपुलेशन ही बढ़ती जा रही है. फिर इकोनॉमिक प्रायोरिटीज अडॉप्टेड बाय द कंट्री, कोऑपरेशन फ्रॉम अदर कंट्रीज, ग्लोबल सिचुएशन. तो दीज आर द रीजंस रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. वी कांट ब्लेम डेमोक्रेसी फॉर दिस. फिर आपको कहा जाता है अकोमोडेट इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी, इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. आपको कहा जाता है कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में स्टिल देयर इज इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. तो इसमें हम कहीं ना कहीं कहेंगे कि यस, हमने बिगनिंग में बताना है कि द मेन फीचर ऑफ डेमोक्रेसी इज इक्वालिटी. देयर इज नो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर.
No discrimination on the basis of caste, all are treated equally. But still we can see inequality in democratic countries. Still there is gap between rich and poor. तो आपने ये सब लिखना है. For this government is responsible. अब यहाँ पे हम government को responsible ठहराएंगे. Because हम ये लिखेंगे कि for this government is responsible because wealth of the country is not equally distributed. Wealth of the country is not equally distributed. Rich are becoming richer day by day and poor are becoming poorer day by day. तो इस वजह से हम बताएंगे. फिर हम कहेंगे कि after so many years of independence, इतने साल हो गए हमें इंडिपेंडेंट हुए, स्टिल 26% पीपल आर बिलो पॉवर्टी लाइन एंड इन बांग्लादेश हाफ ऑफ द पॉपुलेशन इज बिलो पॉवर्टी लाइन. तो डेमोक्रेटिक कंट्रीज में इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी की प्रॉब्लम जो है दैट हैज बिकम द मेजर चैलेंज बिफोर डेमोक्रेसी. ये डेमोक्रेसी के सामने एक मेजर चैलेंज बन चुका है इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. Listen again, हम कहेंगे in democratic, पहले तो हम फीचर बताएंगे. The main feature of democracy is equality. There is no gap between rich and poor. ठीक है, तो फिर आप बताओगे कि no discrimination on the basis of caste, all are equal. But still, we can see inequality in democratic countries. We can see poverty in democratic countries. The reason behind that is government is responsible because wealth of the country is not equally distributed. Rich are becoming richer day by day and poor are becoming poorer day by day. So itne saal ho gaye hum independent hue, still so many people are below poverty line and in Bangladesh half of the population is below poverty line. So is way se aap bataoge inequality and poverty mein aap kahin na kahin ye keh doge ki government ko country ka wealth equal distribute karna chahiye. तो ये एक मेजर चैलेंज बन चुका है बिफोर डेमोक्रेसी. और ये चैलेंज का आउटकम भी हो सकता है, दिस चैलेंज कैन बी ओवरकम हो सकता है ये चैलेंज अगर वेल्थ इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना शुरू हो जाए. ठीक है, तो नेक्स्ट इज इसी में आप पढ़ोगे अकोमोडेट डाइवर्सिटी. तो इसमें आप कहोगे कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज जो है ना डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करते हैं. यू हैव रेड चैप्टर बेल्जियम, कैसे उन्होंने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया. एंड इन इंडिया देयर इज पीपल ऑफ डाइवर्स ग्रुप आर लिविंग इन इंडिया, है ना, एंड देयर इज यूनिटी इन डाइवर्सिटी. इंडिया में यूनिटी इन डाइवर्सिटी है. हम डाइवर्स ग्रुप के होके भी एक ही कंट्री में इकट्ठे रहते हैं बिकॉज हमारी गवर्नमेंट ने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया हुआ है. ठीक है, नहीं तो यहाँ पे बहुत झगड़े होते. तो आपने कहना है डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अकोमोडेट डाइवर्सिटी इन इंडिया. आप इंडिया की एग्जांपल दो, बेल्जियम की मत दो. आप बताओ इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी. जब भी एग्जांपल देनी है ना कोई भी इंडिया में से, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू मेंशन अबाउट इंडिया. एग्जाम्पल से पहले इंडिया मेंशन कर देना, नहीं तो पता ही नहीं चलना आप किस कंट्री की एग्जाम्पल दे रहे हो. फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे कह सकते हो कि इन इंडिया पीपल ऑफ डाइवर्स ग्रुप are living and they live together in a peaceful way in a same country. It is only because our government has accommodated diversity. Democracy is field mein successful hai, usne bahut acche way se diversity ko accommodate kiya hua hai. Theek hai, to fir aap kahoge for this government follow following conditions. Paper mein kai baar question yahi dete hote hain, write three conditions followed by democracy to accommodate diversity. थ्री कंडीशन, ये पेट क्वेश्चन है बोर्ड का, ये क्वेश्चन बार बार आया हुआ है पेपरों में. राइट थ्री कंडीशंस पूछते हैं आपसे, विच डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज फॉलोइंग टू अकोमोडेट डाइवर्सिटी. ऐसी कौन सी कंडीशंस को वो फॉलो करती है डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने के लिए. तो सबसे पहले तो आपने बताना है कि मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी दोनों ही मिलके वर्क करते हैं. मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज वर्क टूगेदर, दोनों मिलके वर्क करते हैं. मेजोरिटी कैन नॉट डोमिनेट माइनॉरिटी इन जैसे कि श्रीलंका में मेजोरिटी ने माइनॉरिटी को डोमिनेट किया है ना. तो बट डेमोक्रेटिक कंट्रीज में हम कहेंगे मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी हैज टू वर्क टूगेदर. मेजोरिटी कैन नॉट डोमिनेट माइनॉरिटी. फिर हम सेकेंड पॉइंट में बता देंगे गवर्नमेंट कैरी जनरल व्यूज. गवर्नमेंट जनरल व्यूज लेके चलती है. ठीक है, फिर हम लिखेंगे नो डाउट इट इज अ रूल ऑफ मेजोरिटी. डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ मेजोरिटी. इतना तो आपको भी पता है कि जो गवर्नमेंट मेजोरिटी शो करती है वही पावर में आती है. इज इट क्लियर ना. इन पॉलिटिकल पार्टीज आपने पढ़ा था कि आफ्टर इलेक्शंस जो गवर्नमेंट मेजोरिटी शो कर पाती है
वही गवर्नमेंट बनाती है, जिसको मैक्सिमम सीट्स मिलते हैं वही गवर्नमेंट बनाती है, मेजोरिटी शो करती है वही गवर्नमेंट बनाती है, अगर मेजोरिटी शो नहीं कर पाती तो उसे कोलिशन में अपनी गवर्नमेंट बनानी पड़ती है बाय ज्वाइनिंग हैंड्स विद अदर पॉलिटिकल पार्टीज। तो आपने कहना है डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ मेजोरिटी, मेजोरिटी का रूल है, मीन्स मेजोरिटी में जो पार्टी आती है वो गवर्नमेंट बनाती है, बट हेयर मेजोरिटी इज नॉट फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रिलीजन, लैंग्वेज, एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी। अब बीजेपी मेजोरिटी में है इंडिया में, तो क्या बीजेपी में सिख, मुस्लिम्स ये सब नहीं है? सब हैं, बीजेपी का पार्ट है सब लोग। तो आपने कहना है कि नो डाउट डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ मेजोरिटी, बट हेयर मेजोरिटी इज नॉट फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रिलीजन एंड लैंग्वेज, एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी। अब ये थ्री कंडीशंस हैं जो डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट फॉलो करती है। वाइल फॉर्मिंग गवर्नमेंट हर एक को चांस दिया जाता है गवर्नमेंट का पार्ट बनने का, ठीक है? तो अब इस वे से आप इसको कर सकते हो। लिसन अगेन, डेमोक्रेसी कैसे डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करती है? सबसे पहले तो मेजोरिटी माइनॉरिटी दोनों मिलके वर्क करते हैं, मेजोरिटी माइनॉरिटी को डोमिनेट नहीं कर सकती, मेजोरिटी कांट डू व्हाट एवर इट वांट, मेजोरिटी अपनी मन मर्जी नहीं कर सकती, ठीक है? फर्स्ट पॉइंट में सारा कुछ लिख दो, फिर सेकंड में लिखो गवर्नमेंट कैरी जनरल व्यूज, गवर्नमेंट सबको लेके चलती है साथ में। फिर अब थर्ड पॉइंट में लिखो कि नो डाउट इट इज द रूल ऑफ मेजोरिटी, ये तो है ही मेजोरिटी का रूल है, बट हियर मेजोरिटी इज नॉट फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट, रिलीजन, लैंग्वेज, एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी, ठीक है? तो इस वे से मींस गवर्नमेंट बनाते वक्त कोई वहां पे फ्रोजन सीट्स नहीं है किसी भी कास्ट की या रिलीजन की। पार्लियामेंट में कभी सुना है कि देयर आर फ्रोजन सीट्स फॉर सच कास्ट, सच रिलीजन, ऐसा सुना है? नो, ऐसा नहीं है। एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी। तो इन दिस वे डेमोक्रेसी अकोमोडेट डाइवर्सिटी। नेक्स्ट, इसी में आपने नेक्स्ट एक और टॉपिक पढ़ना है, डेमोक्रेसी, हाउ डेमोक्रेसी प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस। अब जब प्रमोट डिग्निटी वाला क्वेश्चन आए ना, तो इसमें आपने टू पॉइंट्स लर्न रखने हैं, एक तो वुमेन, एक एससी एंड एसटी। पर करने से पहले यू हैव टू मेंशन अबाउट इंडिया, क्योंकि एससी एसटी अगर आप लिखने बैठ गए और इंडिया मेंशन नहीं किया तो एससी एसटी और किसी कंट्री में नहीं है। इज इट क्लियर? तो आपको इंडिया हर जगह पहले मेंशन करना होगा, फॉर एग्जांपल इन इंडिया, ऐसे करके लिखोगे आप। तो आपने बताना है डेमोक्रेसी प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस बाय गिविंग देम इक्वल राइट्स। कैसे अपने सिटीजंस की डिग्निटी, डिग्निटी का मतलब होता है रिस्पेक्ट, कैसे वो उस रिस्पेक्ट को प्रमोट करती है बाय गिविंग देम इक्वल राइट्स, उन्हें इक्वल राइट्स देती है सबको। बताओ पहले पास्ट में चले जाओ थोड़ा सा, बताओ कि अर्लियर स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी वाज पैट्रियार्चल, पूरे वर्ल्ड की जो सोसाइटी थी वो पैट्रियार्चल थी, वुमेन को राइट्स नहीं मिले हुए थे। आपको पता ही है फ्रांस में वुमेन ने 200 साल स्ट्रगल की तब जाके उन्हें राइट टू वोट मिला था, है ना? तो पूरे वर्ल्ड की जो सोसाइटी थी दैट वॉज पैट्रियार्चल। एज द कंट्रीज बिकेम डेमोक्रेटिक, जैसे उनका स्ट्रक्चर चेंज हो गया, कंट्रीज चेंज देयर स्ट्रक्चर एंड दे बिकेम डेमोक्रेटिक, दे स्टार्टेड गिविंग इक्वल राइट्स टू ऑल। जैसे जैसे कंट्रीज डेमोक्रेटिक बनती गई उन्होंने सबको इक्वल राइट्स देने शुरू कर दिया, मे बी मेल और फीमेल, सबको इक्वल राइट्स दिए। तो इस वे से आप बताओगे, फिर आप कहोगे इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है? फिर आगे ना हम इंडिया पे, इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी एंड इन इंडिया equal rights are given to both men and women and legal basis given to the rights of women. If any injustice is done with women, women can raise her voice against such kind of injustice. Women can launch feminist movements. Feminist word aapko pata, aapne in previous chapter you have read ke people who are in the favor of equal rights for both men and women. So ye sab kuch women ko equal rights hai India mein, kyunki we have given example of India na. फिर आप कहोगे इन इंडिया सीट्स आर फिक्स रिजर्व फॉर एससी एंड एसटी। इन दिस वे गवर्नमेंट हैज प्रमोटेड द डिग्निटी ऑफ दीज पीपल आल्सो। हमारी गवर्नमेंट ने लोगों की डिग्निटी को भी प्रमोट किया, वुमेन की डिग्निटी को प्रमोट किया, एससी एसटी की भी डिग्निटी को प्रमोट किया बाय रिजर्विंग देयर सीट्स इन गवर्नमेंट बॉडीज। तो इन दिस वे हम कहेंगे डेमोक्रेसी प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस। अब एक मिनट, मैं करवा रही थी फीचर्स मैंने, इट इज अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल, लेजिटिमेट गवर्नमेंट, इट अकोमोडेट डाइवर्सिटी, इट प्रमोट्स द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस, ये सारे फीचर्स बन जाने आपके, ठीक है? अब लास्ट टॉपिक, एग्जामिनेशन इन डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। डेमोक्रेसी में एग्जामिनेशन कभी खत्म नहीं होते, मीन्स
If it clears one challenge, another is ready. आपने प्रीबोर्ड दिए, फिर आपके दो दो बार प्रीबोर्ड हुए, फिर आपके फाइनल पेपर हुए बोर्ड के, मींस एक आप क्लियर करते थे, अनदर टेस्ट वाज रेडी. ऐसे ही रहा है ना आपका, अब फिर ऐसे ही आना है, एक क्लियर करोगे अदर टेस्ट विल बी रेडी, एक चैलेंज क्लियर करना है अदर विल बी रेडी. ऐसा क्यों? आप अपने आप पे सोच के देखो, ऐसा क्यों? क्योंकि स्कूल वालों की और पेरेंट्स जो हैं आपके पेरेंट्स हैं, उनकी एक्सपेक्टेशन आपसे बहुत ज्यादा है, आसुमीद बहुत ज्यादा है, तो वो आपको सब बेस्ट बनाना चाहते हैं. स्कूल वाले आपको बेस्ट बनाना चाहते हैं, दैट्स वाई इतने इतने टेस्ट आपको क्लियर करने पड़ते हैं, बिकॉज उनकी उम्मीद जो है, आसुमीद आपसे बहुत ज्यादा है, वॉन्ट टू मेक यू बेस्ट. तो आपको हमेशा वो अगर वो क्रिटिसाइज भी करता है कोई टीचर, तो टेक इट इन पॉजिटिव मैनर, क्योंकि वो आप में रिफॉर्म्स चाहता है. पेरेंट्स अगर कहीं किसी बात से क्रिटिसाइज करते हैं, आपको कोई बात के लिए डांटते हैं, टेक इट इन राइट मैनर, क्योंकि वो आपको इम्प्रूव करना चाहते हैं. ठीक है, सेम एज हियर आपने कहना है, इन डेमोक्रेसी एग्जामिनेशन नेवर गेट्स ओवर इफ गवर्नमेंट क्लियर वन चैलेंज अनदर इज रेडी. ठीक है, फिर आपने कहना है कि गवर्नमेंट है ना जो हमें बहुत सी, इफ गवर्नमेंट गिव्स अस फैसिलिटीज, गवर्नमेंट हमें बहुत सारी फैसिलिटीज भी देती है, बट पीपल नेवर गेट सेटिस्फाइड विद द गवर्नमेंट, दे ऑलवेज क्रिटिसाइज, दे डिमांडेड मोर एंड मोर. लोग कभी सुना लोग सेटिस्फाइड हो कि ठीक है ये फैसिलिटी दे दी, नो इट्स ओके. पीपल नेवर गेट सेटिस्फाइड, दे डिमांडेड मोर एंड मोर, और मांगना शुरू हो जाते हैं. ठीक है, तो हम कहेंगे बिकॉज इट इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ पीपल फ्रॉम द गवर्नमेंट आर मोर, दे वांटेड टू मेक इट बेस्ट, दैट्स व्हाई दे सी देयर पावर होल्डर्स क्रिटिकली. इसीलिए वो अपने पावर होल्डर्स को क्रिटिकली देखते हैं. इज इट क्लियर? एग्जामिनेशन इन डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर, क्योंकि ये बेस्ट गवर्नमेंट है, इससे आस उम्मीद लोगों की बहुत ज्यादा है. People want to make it best. If government give us facilities, people never get satisfied. They demanded more and more. They always see their power holders critically because they wanted to make them best. तो इस वे से आप इस टॉपिक को, सारा मैंने लेसन की आउटलाइंस बताई हैं. So please today read this chapter.